ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਥਿੱਕਦੀ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਹਾਨੁਭੂਤੀ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਈ। ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਆਪ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਨੋਨ ਸੀਰੀਅਸ ਲੋਕ ਨੇ। ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਤੇ ਤਜਰਬਾ, ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਇਹ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣੇ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ MLA ਬਣੇ, ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣ ਗਏ। ਨੋਨ ਸੀਰੀਅਸ, ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਕਮੀ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਿੱਲੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਅਤੇ ਕਈ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇਸੇ ਹੀ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਉਹਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਕ ਜਮਾਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਚੰਦ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਜਿਹਦਾ ਵਾਦ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਨਾਲ ਦਾ ਪਾਣੀ ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਹਰ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਅਲਾਰਮਿੰਗਲੀ ਗਿਰ ਰਿਹਾ। ਪੰਜਾਬ ਕੋਲ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਤੁਕਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਥੱਲੇ ਕਿੰਨੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ ਉਹੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਜੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹੋਵਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਦੈਨਿਕ ਸਵੇਰਾ ਟੀ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਵਿਨਿਤ ਕਪੂਰ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵੱਡੇ ਮਸਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ ਵਕਤ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਣੌਤੀ ਬਣ ਕੇ ਉਭਰੇ ਨੇ। ਚਾਹੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ SYL ਦੇ ਮਸਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਚਾਹੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਔਰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਝੋਨੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਪਰਾਲੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਉਭਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। LOP ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੀਡਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਨੇਤਾ ਨੇ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੇ। ਸਰ, ਇਸ ਵਕਤ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ 5 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਕਿ SYL ਦਾ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਆਇਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ ਸੀ, ਹਾਈਕੋਰਟ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ SYL ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟਿੱਪਣੀ ਆਈ ਹੈ ਉਸਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨੂੰ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਗਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ SYL ਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਚਾਹੇ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕੰਟੈਂਪਟ ਪਟੀਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਲ ਕਰਨੀ ਪਏ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ SYL ਬਣਵਾ ਕੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ, ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਈਟਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਈਵਨ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲੇਮ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਡਿਸਪਿਊਟ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ। 1966 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਾਈਫਰਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰਿਆਣਾ ਬਣਿਆ ਜਾਂ ਹਿਮਾਚਲ ਬਣਿਆ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਟ ਵੁੱਡ ਬੀ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਆਫ ਪੰਜਾਬ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਲਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ ਕਿ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਾ ਤਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇਣ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਭਾਖੜਾ ਬਿਆਸ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਨਹੈਰੈਂਟ ਰਾਈਟਸ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸਰ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਦੇ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਹਾਨੁਭੂਤੀ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਈ। ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਸੋ ਸਿਮਿਲਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ SYL ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸ ਟਾਈਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਆਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੇਫਗਾਰਡ ਕਰਨਾ। ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਆਪ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਨੋਨ ਸੀਰੀਅਸ ਲੋਕ ਨੇ। ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਤੇ ਤਜਰਬਾ, ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਇਹ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ MLA ਬਣੇ, ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣ ਗਏ, ਨੋਨ ਸੀਰੀਅਸ ਨੇ, ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਕਮੀ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਿੱਲੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਅਤੇ ਕਈ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇਸੇ ਹੀ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਉਹਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਕ ਜਮਾਇਆ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇੱਕ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਆਦਮੀ ਨੇ ਗੁਪਤਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਦੇ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, ਦਿੱਲੀ 'ਚੋਂ ਹੀ ਉਹ ਇਲੈਕਟ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਸੁਸ਼ੀਲ ਗੁਪਤਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਆਪ ਦਾ ਇੰਚਾਰਜ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਚੰਦ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਜਿਹਦਾ ਵਿਵਾਦ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਤਲੁਜ ਯਮੁਨਾ ਲਿੰਕ ਕਨਾਲ ਦਾ ਪਾਣੀ ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਹਰ ਪਿੰਡ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾਵਾਂਗੇ।
पंजाब की सिचुएशन यह कि 90% पंजाब का जोड़े साढ़े पानी के ब्लॉक्स ने वो सारे ही इस टाइम बहुत ज़्यादा डूंगे हो चुके, पानी का लैवल अलार्मिंगली गिर रहा है। पंजाब को पानी है नहीं, ना असी तुबका पानी का देना है तो ना साढ़े को पानी है। बट ये गवर्नमेंट जी ये तीन अंग जड़े ने, एक हरियाणे वास्ते पानी मंगी जाता, एक दिल्ली वास्ते मंगी जाता, पंजाब का मुख्यमंत्री जोड़ा वो बजाए कॉन्सनट्रेट करे एस वाई एल से, वो अपने परिवार के मैंबर लैके एक हॉलीडे के उत्ते यूरोप चले ने, ये भावें जो मर्जी कहते रहे। मैनू यह दावा है तो मैनू पूर्ण इस गल की संकेत है कि किसी भी इंडस्ट्रियल हाउस में भावें BMW वाले ने, भावें मर्सिडीज़ वाले ने, भावें कोई भी है, किसी नाल एट द कॉस्ट इट इज़ हॉलीडे, परिवार को हॉलीडे तो लैके जा रहे एट द कॉस्ट ऑफ द स्टेट। हुण उहदे वास्ते बहाना चाहिए सी, उत्थे दो चार मीटिंग्स फिक्स करा देंगे, BMW नू विजिट कराणगे, मर्सिडीज बेंज नू विजिट कराणगे, किते फोक्सवैगन नू या किसी होर नू विजिट कराणगे, आके कह देणगे कि बहुत जल्दी जी ये सारे जणे इत्थे आणगे। इत्थे भगवंत मान जी दी लीडरशिप थल्ले किने आणा, जिहड़ी इत्थों दी इंडस्ट्री है उही इत्थे रहि जाए, मैं समझना असी परमात्मा दा मशकूर होवांगे। इत्थे सीधे तौर ते जेकर पहला सब तो पहला SYL दे मसले दी गल करिए, जिन्नियां भी नैशनल पार्टियां ने, BJP दी गल करिए, कांग्रेस की गल करिए, इन्हों का स्टैंड भी तो इन्हों के मापदंड सूबों के हिसाब के नाल बदलते नज़र आ रहे हैं। कांग्रेस पार्टी की गल करिए, थोड़ी हरियाणे की जिहड़ी यूनिट है पार्टी की, वह कहती है सानू पानी चाहिए, दिल्ली की यूनिट कहती है सानू पानी चाहिए। इसी ढंग नाल BJP की गल करिए, कहें हरियाणे का हक लैके रहेंगे, दिल्ली वाले कहें सानू भी पानी चाहिए। यानी हर एक पार्टी का मापदंड सूबों के आधार पर चेंज होता नज़र आता है, कोई भी पार्टी एक मत नहीं है इस मसले को लैके। ये गल ठीक है कि हर पोलिटिकल पार्टी का स्टेट यूनिट अपने सूबे की गल करेगा, बट बेसिक गल है साढ़े कोल कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, हिंदुस्तान के राज कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन के विच जिहड़े रायपेरियन हक ने कल्ले उस सूबे नूं मिलते जिथों वो दरिया वगदे हो, वह रायपेरियन हक कल्ले पंजाब दे ना, उहदे विच कोई हरियाणे का हक क्योंकि कोई दरिया हरियाणे विचों नहीं गुजरता, ना उहदे विच कोई दिल्ली का हक। सो रायपेरियन प्रिंसिपल्स के मुताबिक अकॉर्डिंग टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कल्ला हक सतलुज यमुना लिंक तो पंजाब का, मैं अकॉर्डिंग टू द लॉ गल कर रहा, मैं अकॉर्डिंग टू पंजाब हरियाणा या दिल्ली गल नहीं कर रहा। साहब इस 1966 के अंदर पंजाब पुनर्गठन एक्ट जो बनया उस जो समझौते होंगे कितने कितने वो समझौते भी मायने रखते हैं? नहीं, वो तो खत्म हो गए जी, जदों कैप्टन अमरिंदर सिंह कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर से तो असी 2004 दे विच सारे पुराने समझौते रद्द करते, सारे रद्द किए ने, तो कम पानी जिहड़ा पंजाब को रह गया। जे कांग्रेस की सरकार उदों रद्द ना कर दी तो पानी हो सकता कि उदों का ही ये वंडिया जाता। असी जिन्ना इहदे विचों कुछ हक देना सी जो बनता सी दे दिता, उस तो बाद असी सारे पुराने समझौते जिहड़े रद्द कर दिते। सो पंजाब प्रिंसिपली उत्थे स्टैंड करदे अज कि वी हैव नो वॉटर टू स्पेयर, साडा ग्राउंड लैवल का पानी बहुत स्पीड ना गिर रहा है। तो अज जिहड़ियां रिपोर्ट्स ने साइंटिस्ट दियां, पंजाब 15 साल तो बाद जे झोना सी ना छड़िया ये कंप्लीट डेजर्ट बन जाएगा जी, देर वुड बी नो वॉटर इन पंजाब। सो वी हैव नो वॉटर, वी विल अपील टू द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट कि तुसीं ये पानी का प्रबंध हरियाणे नूं ते दिल्ली नूं किसी होर नहर चो करके दो। कोई गलबात हुई है जो सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आई है उस तो बाद सरकार दे नाल या होर पंजाब दियां जिहड़ियां पार्टियां ने उन्हां नाल गलबात हुई है कि सारी पार्टियां इस मसले नूं लैके इकट्ठियां होण, प्रधानमंत्री साहब नूं मिलिया जाए, राष्ट्रपति साहब नूं मिलिया जाए ताकि कोई हल निकलता होया नज़र आए, क्योंकि हरियाणा तो लामबंद हो चुका, वह कमर कसके बैठा कि सारी पार्टियां नूं लवांगे तो प्रधानमंत्री साहब को जावांगे भी छेती तो छेती इसका हल कराओ और सानूं साडा बनदा हक दो। मेरी बेनती एक सुनो, मेन लीडर ऑफ द ओपोजिशन सारे नूं वड्डी पार्टी इंडियन नैशनल कांग्रेस असैम्बली, मैं CLP का लीडर, मैं अज तो 3 दिन पहले बयान दिता सी भगवंत मान जी बाहर वाली छुट्टी जिहड़ी तुसीं परिवार नूं कटान चले हो ये अगले साल लै जाओ, तुसीं कृपा करके ऑल पार्टी मीटिंग बुलाओ, उहदे विच असीं इहदे ते चर्चा करिए। बट भगवंत सिंह मान ने अज तक किसी नूं बुलाया ही नहीं, उहनां नूं काल पई है बाहर जाण दी, हुण 11 तरीक उहनां बाहर चले जाणा जी, तो हफ्ते वास्ते कह के जा रहे ने। मेरी जिहड़ी इनफॉर्मेशन है
वह 15 दिन की है, उत्थे जाके फिर एक हफ्ता वधा देंगे। कोई इहदे विच पंजाब नूं बेनीफिट नहीं होना। मैं पंजाबियों सारे नूं ओपनली कह रहा हाँ, देर वुड बी नो बेनीफिट टू पंजाब। कला ये एक्सकर्शन ट्रिप है एट द कॉस्ट ऑफ द स्टेट, अपनी फैमिली नूं नाल। लेकिन बादल साहब वो कहते कि मेरा ट्रिप दिखाऊगा कि किस तरह इंडस्ट्रियल निवेश जिहड़ा पंजाब दे विच हुंदा है। कहिंदा साबका सरकारां ने भी जिहड़े कैंप लाए सी या फिर साबका सरकारां ने जिहड़े सैमीनार कीते, इनवेस्टमेंट समिट जिहड़े कीते, वह सिर्फ कागज़ां दे विच ही नज़र आए ने, लेकिन साडी आ विजिट दर्शाऊगी कि किदां इंडस्ट्री जिहड़ी है पंजाब दे विज़न नूं वेख के पंजाब दे विच आउंदी है। चलो मेरा ओपन चैलेंज है भगवंत सिंह मान, आओ वेखने की करके उखांदा। मेरा ओपन चैलेंज है, पिछलियां सरकारां ने कागज़ ते कीता, ये तो कागज़ भी खा गए ने मूँह च पा के, ये तो मूँह च पा के कागज़ भी खा गए, कुछ नहीं निकलना। मेरा ओपन चैलेंज है, जिदन निकलेगा तुसी मेरे सामने ले आयो कि लो जी भगवंत सिंह मान आ लैके आ गए। कोई ये कहने किन्ने आना, इतने इन्हों के कहने किसी ने नहीं आना। मेरी गल चंगी तरह वेखो, जे मैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन तुहाडे सामने कोई गल कर रहा, मैनू इनफॉर्मेशन चीफ मिनिस्टर नूं ही वध के करने की जा रहा। इहदा मिशन कले अपने परिवार नूं सैर सपाटा कराउंदा, कोई उत्थे इन्हां दी कोई बिजनेस ओ ये ठीक है कि ड्रामा जरूर रचाया जाएगा। 2-3 मीटिंग्स रख दित्तियां जाणगियां स्टुटगार्ट दे विच, जिथे भी मर्सिडीज बेंस दा ऑफिस है, जिथे उन्हां दी गड्डियां पांदियां उत्थे चले जाणगे, BMW दे चले जाणगे, 2-4 वड्डे इंडस्ट्रियल हाउस जिहड़े इत्थे रहिंदे ने उहनां को फरमाइश करा ली होणी, ओह करदे ही ने। कोई VVIP हिंदुस्तान चो या सारी दुनिया चो उन्हां दी फैक्ट्रीज़ नूं उन्हां दे कैंपसिस नूं वेखना चाहिए, वेलकम कर देंदे, नथिंग इज़ गोइंग टू कम आउट ऑफ इट। मेरी एक गल, एक नोट चंगी तरह कर लो, जिद्दण कुते निकल आएगी उदण मैनूं टैलीफोन करके कह दिओ कि बाजवा साहब तुसीं गलत निकले हो, आ भगवंत सिंह मान। स्टैंड की होगा तुहाडा? मेरा की स्टैंड होएगा? फिर मैं मान लवांगा कि भगवंत सिंह मान ने कि होर की चाहते हो कि मैं की करां जी। मैं तो तुहानूं इक्को गल कहती, मेरी यह जिहड़ी ये जड़ी इन्फॉर्मेशन है ये बड़ी ठोस है, ये निरएक्सकर्शन ट्रिप है, अपने परिवार को घुमाण फिराण यूरोप लैके चले ने, ये एट द कॉस्ट ऑफ द स्टेट जाने, क्योंकि सारा खर्चा जिहड़ा सूबे ते पैना है, टैक्स पेयर ते पैना है, बहाना ला रहे ने। वो तुहानूं पता ही है कि जदों बाहर जाना हुंदा चीफ मिनिस्टर ने इहो जिहा ड्रामा रचा दिंदे ने, 2-4-5 इंडस्ट्रियलिस्टां नूं मिल लेना, 2-4 जिहड़ियां फैसिलिटीज़ ने उन्हां नूं विजिट कर लेना, लोगों नूं रंगीन सपना विखा देना कि हुण BMW मैं तैयार कर ली, हुण मैं मर्सिडीज़ कार वाले कर ले ने, हुण मैं फोक्सवैगन वाले कर ले ने, मैं इन्हां नाल गल कर, किसे ने नहीं आना, इन्हां दे कहिण ते किन्ने आना जी। चलो हुण लाइन ऑर्डर दी सिचुएशन दी गल कर लैने आ, क्योंकि लगातार केंद्रीय एजेंसियां जिहड़ियां ने इनपुट दे रही ने, सब तो पहला खतरा पंजाब दे विच वड्डी गैंग वार हो सकती है, क्योंकि बिश्नोई गैंग की गल करिए, बंबीहा गैंग की गल करिए, आमने सामने ने। और हुण एक इनपुट आया कि निशत्तर सिंह जिहड़ा एक टैररिस्ट फड़े गया, उस तो पुछगिछ हुई है, सूत्रां दे हवाले तो जानकारी है, वह कहिंदा कि 24 से 25 बंदे तैयार किए ने जिहड़े एक्सपलोजिव तैयार कर सकते हैं, जिहड़े ब्लास्ट कर सकते हैं, यानी स्लीपर सैल पंजाब दे विच कितना किते वधदे हुए नज़र आ रहे हैं, स्लीपर सैल पंजाब दे विच तैयार किए जा रहे हैं ताकि अपराधिक घटनावां नूं अंजाम दिता जाए। तुहानूं लगता पंजाब सेफ सूबा रहा हुण? तुसीं समझदे हो सेफ है? तुसीं अपने दिल ते हथ रख के दसो, किसी की जिंदगी या किसी की जायदाद महफूज है? इत पावरा साहब फॉर्मर DGP जिहड़े पंजाब दे सी, फॉर्मर DGP मीनस कि अजे भी DGP ने बट वो मेन पोजिशन च नहीं ने, उन्होंने 20 क्वेरीज पाइया भगवंत सिंह मान नूं, 20 सवाल पूछे जी। मैं कहना भगवंत सिंह मान ओपन दे विच उन्हां 20 क्वेरीज़ का जवाब देन। पंजाब दे लोग भगवंत सिंह मान को ये पता करना चाहते हैं कि पावरा रिस्पोंसिबल है पंजाब की जिहड़ी बिगड़ती हुई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, कि भगवंत सिंह मान की नॉन अवेलेबिलिटी ते जिहड़ी मिसगवर्नेंस वो रिस्पोंसिबल है? अजे तक जवाब कोई नहीं दिता। जितों तक तुम गैंग वॉर की गल करते हो, गैंग वॉर है, मैनू दसो जिहड़े सारे मेन गैंगस्टर्स ने ये सारे के सारे तिहार जेल च ने, ते तिहार जेल के कंट्रोल च अरविंद केजरीवाल दे? मैनू तो लभ्या कुछ नहीं कि सारे जिहड़े उत्थों तिहार जेल चो पिछले 2.5-3 महीनों के पंजाब च घुमा रहे ने, कठाणे दूजे तो दूजे तीजे, कुछ उहदे चों कोई चीज़ कंस्ट्रक्टिव कोई चीज़ निकली होए? उधर तुसीं वेखदे सिद्धे मूसेवाले के फादर जिहड़े ने
उन्हां दे पेरेंट्स जिहड़े ने जस्टिस वास्ते कोर ला रहे ने कि सानूं कोई सो जस्टिस ते की मिलनी सी उन्हां नूं थ्रैट कॉल्स उन्हां दे पेरेंट्स नूं भी आ चुकी हैं। सो मैं समझना कि बहुत अनफॉर्चुनेट गल है किसी आदमी की इस टाइम जिंदगी महफूज नहीं, कोई गवर्नेंस ना की चीज़ कोई नहीं। मैं तो हर तुहानूं पता पंजवें चौथे दिन मैं अपने हल्के च हुंदा जी, कोई कोई आद बुरा हाल है, नशा बेताशा विक रहा, कोई इन्हां दा कंट्रोल कोई नहीं। लॉलेस ने इन्नी के ASI अजे कल ही मेरा ख्याल एक ASI ने अपने आप नूं गोली मार के सुसाइड कमिट कर ली है। मोस्ट मैं समझना मोस्ट अनफॉर्चुनेट देश की आज़ादी तो बाद पहली दफा देखो चार चीफ मिनिस्टर्स के नाल मैनू एज ए मिनिस्टर काम करने का मौका मिले कैबिनेट, मैं इन्ना बुरा हाल कभी नहीं वेखा, इन्ने हताशत अफसर नहीं वेखे। अफसर तो कोई तुम वेखो सेंट्रल एजेंसियां छापे मार रही एक्साइज के मंत्रियों के घर सॉरी इन्हों के ऑफिशियल के घर, तो भगवंत सिंह मान या एक्साइज मिनिस्टर ने कभी हाँ का नारा भी नहीं मारिया। यह भी नहीं गल कही उन्होंने कि तुम इन्हों छापे क्यों मार दो, तुम साढ़े ना गल करो, क्योंकि पॉलिसी दे लैके आए हैं उन्होंने, तो निरी पॉलिसीज इंप्लीमेंट ही किया, कोई हाँ का नारा नहीं। सो ऑन दी कॉन्ट्ररी जदों पंजाब दे विच रहन दी लोड़ है SYL साढ़े सिर ते, ते भगवंत सिंह मान बाहरले मुल्क चलिया जी 15 दिनां वास्ते परिवार नूं लैके। ये जिहड़ी गल मेरी है ये जे ना तुहाडे सामने सच निकलेगी 15-20 दिनां सारा कुछ साफ आ जाणा। चलो बाजा साहब हुण तुहाडी पार्टी की तरफ भी रुख कर लैंदे आ, आशू साहब की कल जमानत रद्द हो गई, दूजे पासे अमरिंदर सिंह राजावड़िंग ते सुखपाल सिंह खैरा दे खिलाफ मोहाली दे विच एक मामला भी दर्ज हो गया, किदां देखदे हो आ जिहड़े मामले सामने आ रहे हैं और जमानतां जिहड़ियां लगातार रद्द हो रही हैं? वेखो गल इस तरह है, तुसीं मैनूं सवाल करदे हो, पहले इन्हां नूं सवाल तो पुछो हाँ जिहड़े राज कर रहे हैं। मैनू जिहड़ा ससोधिया मनीष ससोधिया पहले उन्हूं पुछो उहदा हाल की है, या सतिंदर जैन का की हाल है जी, या जिहड़े इन्हां दे इत्थे माजरे फिरदे इन्हां दा हाल की है जी, या जिहड़ा एक रेत पुटदा फिरदा फाजिलका वल उहदा हाल की है, तुसीं इन्हां दा की पुछदे फिरदे हो? केसिस रजिस्टर करने साइबर क्राइम दे थ्रू राजे वड़िंग ते साडे PCC प्रधान ते इत्थे सुखपाल सिंह खहरे ते, बुजदलां वाला काम है ये, आप पैदावार ही इस किस्म की मूवमेंट हुई है। ये हुण लोकां नूं ये समझदे कि डराना चाहते धमकाना चाहते ने, तुम कि समझते हो कि कांग्रेस की लीडरशिप या कांग्रेस के वर्कर्स इन्हां लोकां दे इस किस्म के जेडे बिल्कुल ही मैं समझना चाइल्डिश काम है, बिल्कुल ही छोटे दिल वाली गल है, फराख दिल होना चाहिए। जो तुम राज कर रहे हो विरोधी हमेशा रेंदे ने, विरोधियों ने तुहाडी काट कमी कढ दे ही रहना, जे तुम सोचो कि केस दायर करके, केस दायर करना तो उन्होंने करो जिन्हां दे बैगमी दे केसिस ने, जिन्हां दो दो विआह कीते ने, जिहड़े तुहाडे लोक ED लभदी फिरदी, जिन्हां दे बैंकां दे फ्रॉड होए ने उन्हां ते केस करो, जिहड़े तुहाडे इलीगल माइनिंग कराउंदे फिरदे ने उन्हां ते केस करो, जिहड़े तुहाडे एक्साइज वाले ने बजाए तुसीं उन्हां नूं डिफेंड करो, केसिस ते इन्हां दे मंत्रियां ते होने चाहीदे सी। तुसीं साडी गल कर दो, असीं ते तगड़े हां। हाँ जी, एक आखिरी सवाल, कहा जा रहा है कैप्टन अमरिंदर सिंह अपनी पार्टी का BJP दे विच विलय कर रहे हैं, यानी मर्जर होने जा रहे हैं, किदां देखते हो इस मर्जर? बहुत अच्छी गल है, पहले परदे विच सी हुण शरेआम हो जाएगा, अगे किहड़ा फर्क सी, अगे परदे दे पिछे विलय होया ही सी, हुण शरेआम हो जाएगा, अगे तो परदे दे पिछे सी ना सारा कम, इलेक्शन इकट्ठे होकर लड़े ही ने, इट विल मेक नो डिफरेंस। सो चंगा कैप्टन अमरिंदर सिंह विले करन ते आण इत्थे दो हाथ इन्हां नवीं करिए इत्थे पंजाब दे विच, लगता सियासत दे विच बदलाव आएगा, क्योंकि कहिंदे कई कांग्रेसी लीडर जिहड़े ने ओह कैप्टन दे हजे भी संपर्क दे विच ने, कईआं नूं ते लै गए BJP च, कई होरां दी भी तैयारी है। मैं कहिंदा दूजा कम ना किते हो जाए, कांग्रेस ही उहदे पिछे नहीं जांदे, किते कैप्टन ना किते कांग्रेस वापस आउण दी तैयारी करदा होए, किते इस खबर नूं भी चंगी तरह टटोल लिओ, तुहानूं गलत खबर लगदी है, कैप्टन साहब भी हो सकदा किते इस टाइम फिर कांग्रेस च आउण दी कोशिश होण, क्योंकि जे इह गल हुंदी कि कांग्रेस च लैके जांदे पहले अजे तक प्रनीत कौर क्यों नहीं गई जी, बाकी कांग्रेस के लीडरस तो तां जांदे, अजे तक कैप्टन साहब की बीवी उन्हां नाल नहीं गई, तो बाकी होर कांग्रेसियों नूं कित्थे खड़ेगा? प्रनीत कौर का बयान आया, सलाह दे रहे सी राजा वड़िंग नूं, कहिंदे तुसीं भी मेरे नाल ही कहिंदे BJP च चलो, सारे एक परिवार के विच ही खुश रह सकते हैं, हसदे खिड़दे चेहरे जिहड़े ने एक परिवार च ही अच्छे लगते हैं इकट्ठे होए। इन्हां नूं पुछो उन्हां ने ढिड्डों ये गल कही है,
इन्होंने ढिडों गल कही है। परनीत कौर जी ने मैं अगे भी गल कही सी, परनीत कौर जी गल इस तरह कि तुहानूं जो कुछ अजे तक मिलिया ताड़ी पहचान ताड़ी आइडेंटिटी तुहानूं मिनिस्टरशिप सारा कुछ वो कांग्रेस ने दित्ती। इस टाइम ते इस किस्म का जिहड़ा तुसीं कदम उठा रहे हो या जिस किस्म का तुहाडे हसबैंड ने कम किया ये शोभा नहीं सी दिंदा। धन्यवाद सर। बिल्कुल असी प्रताप सिंह बाजवा विरोधी धिर के नेता ने जिन्होंने कई सवाल जिहड़े ने सत्ता धिर के अगे भी खड़े किए ने वेखण वाली गल रहेगी इन्हां दे सवालों का जवाब इन्हों किस लहजे दे विच सत्ता धिर देंदी हुई नज़र आऊगी। कैमरामैन आनंद दे नाल विनित कपूर दैनिक सवेरा टीवी चंडीगढ़।